दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए कावासाकी वल्कन एस। आइए देखते हैं 7,80,000 रुपए में क्या मिलता है। ओवल शेप में एलईडी हेडलैम्प्स, टर्न इंडिकेटर्स, मेटल मडगार्ड, सस्पेंशन सिस्टम, 310 के डिस्क, निसिन के कैलिपर्स, R17 के अलॉय व्हील्स और डनलॉप के टायर्स, एक 14 लीटर की टैंक, वल्कन एस की बैजिंग, कावासाकी की बैजिंग विद ग्राफिक्स, ट्विन सिलेंडर इंजन, कावासाकी का लोगो, ऑयल कूल्ड रेडिएटर और एक 2-in-1 एग्जॉस्ट, एक बहुत ही स्टर्डी स्टील फ्रेम, मोनोशॉक विच इज एडजस्टेबल, 250 की डिस्क, निसिन के कैलिपर्स, R17 के अलॉय व्हील्स विद डनलॉप के टायर्स, एक ट्विन सिलेंडर 650 सीसी का इंजन, 61 bhp, 63 न्यूटन मीटर का टॉर्क और एक चेन ड्राइव सिस्टम, कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन और डिजिटल और एनालॉग क्लस्टर।